हेलो एवरीवन, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज की हमारी मोटिवेशनल स्टोरी का टाइटल है इल्म का खजाना। बादशाह बूढ़े की बात सुनकर बेहद खुश हुआ और इससे कहा कि इल्म बहुत बड़ी दौलत है। तो व्यूअर्स, सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, हमारी वीडियो को लाइक शेयर और हमारे लिए एक अच्छा सा कमेंट्स कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो व्यूअर्स, चलते हैं आज की स्टोरी की जानिब। ये कदीम ज़माने की बात है कि किसी मुल्क में एक रहम दिल बादशाह हुकूमत करता था। वह अपने अदल और इंसाफ की वजह से बड़ा मशहूर था। बादशाह ने अपने वजीर को ये हुक्म दे रखा था कि इससे मुल्क के कोने कोने की खबर से बाखबर रखा जाए ताकि कोई भी गरीब आदमी इंसाफ से महरूम ना रहे। एक दिन बादशाह का वजीर समंदर के किनारे किसी काम से अपने काफिले के साथ गुजर रहा था। इसने एक बूढ़े आदमी को समंदर के किनारे साथ साथ दौड़ते देखा और ये कहते हुए सुना, मेरा खजाना समंदर के इस पार है। बूढ़ा आदमी दौड़ता हुआ कभी इस तरफ जाता और कभी दूर कर दूसरी तरफ आ जाता। वजीर बूढ़े की ये बात सुनकर बड़ा हैरान हुआ। इसने सोचा, क्यों ना इस बूढ़े को आदमी को पकड़कर इसके खजाने का पता मालूम करो। वजीर ने इस बूढ़े के आदमी को कैद कर दिया और बादशाह को इस बात से बेखबर रखा कि कई दिन गुजरने के बाद भी वजीर बूढ़े आदमी से खजाने का पता ना पूछ सका। वजीर ने सोचा कि मैं इस बूढ़े आदमी का बताया हुआ खजाना हासिल करने के बाद मुल्क का अमीर तरीन आदमी बन जाऊंगा, मगर इसका ख्वाब पूरा न हो सका। वजीर बूढ़े आदमी को रोज मारता और एक ही सवाल पूछता, खजाना कहाँ है? मगर बूढ़ा आदमी एक ही जवाब देता, मेरा खजाना समंदर के उस पार है। वजीर बूढ़े की एक रोज यही बात सुनकर तंग आ चुका था। वो समझ गया था कि बूढ़े के पास कोई खजाना नहीं है। अगर कोई खजाना होता तो ये फटे पुराने कपड़ों के साथ समंदर के किनारे जिंदगी बसर ना करता। ये तो कोई मुझे पागल दीवाना लगता है। क्यों मैं अपने दिल की मैल साफ करके ये सारी बातें बादशाह सलामत को बताऊं? हो सकता है ये बूढ़ा आदमी को ही खजाने का पता बता दे या इसको पागल समझकर छोड़ दे। वजीर ये सारा मामला बादशाह सलामत को बताया। बादशाह ने अपने खादमों से कहा, इस बूढ़े आदमी को साफ सुथरे कपड़े पहनाओ और खाना खिलाकर मेरे पास। फिर बादशाह ने कहा, जी बाबा जी, आपका खजाना कहाँ है? बूढ़े आदमी ने फिर वही जवाब दिया, मेरा खजाना समंदर के उस पार है। बादशाह ने वजीर को हुक्म दिया, बूढ़ा आदमी जहाँ कहता है वहाँ ले जाओ। वजीर ने सफ़र की तैयारी शुरू कर दी। अगले दिन सुबह सवेरे घोड़ा तेज़ रफ्तार से दौड़ते चले जा रहे थे। फिर मुख्तलिफ रास्तों से गुजरते हुए एक जगह ज़मीन नरम होने की वजह से बादशाह का वजीर का घोड़ा ज़मीन में फंसा चला गया। मजबूरन काफिले को रात वहीं क़याम करना पड़ा। फिर अगली सुबह होते ही वो अपनी मंजिल की तरफ चल पड़े। सफ़र कई दिनों तक जारी रहा। जंगल से निकलकर काफिले ने पहाड़ों का रुख किया। फिर समंदर पार किया तो एक तंग सी पहाड़ी रास्ते से गुजरकर काफिला वहां पहुंचा, इसलिए घोड़ों को बाहर रुकना पड़ा। तो बूढ़ा आदमी खुशी से सब कुछ छोड़कर एक गार के अंदर चला गया जहां इसने अपना खजाना दबाया हुआ था। गार के अंदर जाकर बूढ़ा आदमी ने काफिले वालों को आवाज दी, आ जाओ मेरे साथियों, खजाना मिल गया। जब गार के अंदर काफिले वालों ने फटी पुरानी ढेर सारी किताबों को देखा तो वो हैरान हुए कि इस बूढ़े का ये खजाना है। मगर काफिले वालों को क्या कर सकते थे जब वजीर और इसके साथी फटी पुरानी किताबों को घोड़े पर लाद कर महल में पहुंचा तो बादशाह बूढ़े आदमी को फटी पुरानी किताबें देखकर हैरान रह गया और दिल में सोचने लगा, क्या कबाड़ आदमी का खजाना भी फटी पुरानी किताबें हैं। मगर बादशाह अक्लमंद था। इसने बूढ़े आदमी से पूछा, बाबा जी, आप इन किताबों की कीमत मुझे क्या लेंगे?
بوڑھا آدمی نے جواب دیا، یہ کتابیں میں کسی قیمت پر نہیں بیچوں گا،